फ्रेंड्स, आज मैं फिर आपके लिए लाया हूँ 56 LED टॉर्च, जो कि डबल बैटरी होती है और लॉन्ग टॉर्च होती है। ये ऑनलाइट कंपनी का है और इसमें जो फॉल्ट है वो आपको हम दिखाते हैं। ये चार्ज तो हो रहा है, लेकिन जो बत्ती जो है डायरेक्ट जलने लग रही है चार्जिंग लगाने पर, और ऐसे जो बत्ती जो जल नहीं रही। देखिए ये स्विच हम ऑन किए, जल नहीं रहा है, लेकिन इस स्विच को देखिए हम ऑफ कर दिए हैं और ये हम चार्जिंग लगाते हैं इसमें। फिर देखिए क्या इसमें दिक्कत आती है। देखिए लाइट देने पर कुछ ऐसा मोमेंट होता है। ये हम लाइट लगाए, देखिए बत्ती जलने लगी, इंडिकेटर भी जल रहा है, और स्विच जो ऑन ऑफ करेंगे हम, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। देखिए ये ऑन किए, ऑफ किए, इधर किए, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इसकी जो है आज को हमको रिपेयरिंग दिखाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा और कैसे इसको बनाया जाएगा। ये लाइट का प्लग हम निकालें तो बुझ जाएगा। ये कैसे बनाया जाएगा, तो इसके लिए सबसे पहले तो इसको खोलना है। खोलने के लिए ऐसे उल्टा करेंगे तो यहाँ पर 6 स्क्रू दिया है, उसे आपको खोल लीजिए। हम खोलते हैं, अंदर कुछ ऐसा मोमेंट दिखेगा आपको। 2 बैटरी दिखेगी 1.5 एम्पियर की, और ये किट है। किट को यहाँ से 2 स्क्रू पे कसा होता है, उसको खोल लेंगे, ऐसे निकाल लीजिए। तो देखिए यहाँ पर जो ख़राब है, तो पहली जो ख़राबी है इसमें तो कैपेसिटर के है। यहाँ कैपेसिटर लगा था वो फट गया है, उसे बदलना पड़ेगा। और दूसरी जो ऑटोमेटिक सिस्टम काम करती है वो ये ट्रांजिस्टर है, इस ट्रांजिस्टर को बदलना पड़ेगा। ये दोनों को बदल देंगे आपको तो समस्या जो है दूर हो जाएगी। हालांकि इसको हम दोनों को चेंज करके आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो की निकाल चुके हैं, इसका नंबर होता है 882। आप देख सकते हैं 882 का ट्रांजिस्टर है, और ये कैपेसिटर जो फटी रही। अब इसके लिए हम नया जो ट्रांजिस्टर है निकाल लिए हैं 882 नंबर का। ठीक है, दिख पा रहे होंगे 882। और कंडेंसर जो 25 वोल्ट 100 यूएफ या 50 वोल्ट 100 यूएफ लगा देंगे तभी आपको काम करने लगेगा। ये कैपेसिटर आप इसको फिटिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर हम लगा चुके हैं, देखिए। और इसका वर्क जो होता है वो आपको बता दें। जैसे लाइट जब इसमें देंगे आप, चार्जर में लाइट तार लगाएंगे तो बत्ती जो है ये बुझ जाएगी, और लाइट निकाल लेने के बाद ऑटोमेटिक जलने लगेगी। ट्रांजिस्टर यही काम करता है। ये जो है 822 नंबर ट्रांजिस्टर, इसलिए इसको लगाया जाता है, ऑटोमेटिक के लिए लगाया जाता है, और कोई काम नहीं है। चार्जिंग के लिए PF लगा होता है। ये ऑटोमेटिक लाइट अप डाउन जो होता है, लाइट चले जाने पर जो जलता है, उसके लिए ट्रांजिस्टर लगाया जाता है। अगर ये आप चाहते हैं कि डायरेक्ट जले तो ट्रांजिस्टर को हम निकाल दीजिए, और इसका जो कनेक्शन है अब यहाँ से शार्ट करना पड़ेगा आपको, बिल्कुल सही हो जाएगा। देखो ये लग चुका है। अब इसकी टेस्टिंग आपको हम दिखाते हैं कि ये कैसे काम कर रहा। तो फ्रेंड्स, देखिए इसकी टेस्टिंग। ये हम लाइट देते हैं और देखिए इंडिकेटर तो जलने लगा, देख पा रहे होंगे। और ये लाइट देखिए बुती हुई है। ऑन करते हैं, देखिए नहीं जला, अर्थात ये ट्रांजिस्टर जो है काम कर रहा है। आप बॉडी पैक करके चेक करेंगे, अंतर दुर्घटना हो सकती है आपके साथ। और जो हम लाइट निकाल देंगे, देखिए इंडिकेटर जल रहा है, लाइट निकाल देंगे तो ये अपने ऑटोमेटिक जो है जलने लगेगा। फिलहाल बैटरी चार्ज नहीं है, इसलिए बहुत स्लो ही जलेगा। देखते हैं, ठीक है, जला। बैटरी चार्ज नहीं है, देखिए जल रहा है। जब तक ये चार्ज होगा तब तक इसको बॉडी को हम कस चुके हैं। और ये देखिए इंडिकेटर शो कर रहा है, लाइट बुता हुआ है। तो आपको टेस्टिंग दिखा दे। अब देखिए लाइट निकालते हैं, अब हल्का सा मूवमेंट करेगा, जल गया। यही सिस्टम होती है। देखिए लाइट लगाएंगे बुझ जाएगा, लाइट लगाए बुझ गया, निकालेंगे जल जाएगा। तो इस तरह ये बनकर तैयार हो गया। फ्रेंड्स, उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें, और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। और साथ ही साथ आपको ऐसी कोई भी टार्च में कोई परेशानी आ रही है तो हमारे कमेंट में पूछ सकते हैं। हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।